चलिए आज बनाते हैं हम डोसा। डोसा का बैटर ऐसा होना चाहिए। और तवे पर लगाया तेल, तेल लगा के उसको गीले कपड़े से साफ कर देना है। साफ करने के बाद पानी डाल के उसका टेम्परेचर डाउन करना है। टेम्परेचर डाउन करते बैटर डाल के गोल गोल डोसा बना लेना पतला सा। उसके बाद उसके ऊपर तेल लगाना है और पलटे से उसको करना है। फिर हल्के हल्के हाथों से उसको छुड़ाना है। छुड़ाने के बाद जितना मन करे उतना आप आलू का चोखा लगाइए। चोखा और देखिए कैसा गोल्डन फ्राई हुआ है। और देखिए कितनी प्यारी थाली है। लाइक शेयर सब्सक्राइब